जी दोस्तों, तो मैं आज अपने बच्चे को बाजरा गिराऊंगा। इस बॉक्स में आपको पता है मैं बाजरा रखता हूं, तो मैंने इसको ओपन कर लिया और बाजरा गिराते हैं। ये क्या दोस्तों, शॉपर में तो कुछ भी नहीं है दोस्तों। मुझे लगता है बाजरा तो ख़त्म हो गया है। हम अच्छी तरह देख लेते हैं दोस्तों, ये दूसरा शॉपर कौन सा है। दोस्तों ये तो मुझे लगता है वो चूज़ों की जो फीड थी वही यहाँ पे मौजूद है दोस्तों अब हम अपने बजिस को क्या कराएंगे दोस्तों। पूरी वीडियो देखने के लिए दोस्तों नीचे लिंक पे क्लिक करें, आपको पूरी वीडियो मिलेगी।